हेलो मित्रों, आप कैसे हैं? आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरे मित्रजनों, आज एक ऐसी चाय बनाएंगे जो बहुत ही बढ़िया है। और मेरे दोस्तों, किसी भी प्रकार का बुखार हो, अपना कोरोना का कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो, मलेरिया हो, डेंगू हो, सबके लिए ये रामबाण इलाज है। और ये चाय बहुत ही बढ़िया चाय है मेरे दोस्तों। और इस चाय को बनाने के लिए आपको कहीं से भी कुछ लाने की ज़रूरत नहीं है, सब अपना रसोई के अंदर ही ये रहता है। अब देखिए आपकी ये स्क्रीन पे देखो, ये लौंग है, ये चाय चाय पत्ती हैं, ये धनिया है, ये जीरा है, और ये अजवान है, और ये मिश्री है, और ये इलायची है, और ये सूंठ है, सूखी सूंठ यानी अदरक की सूखी सूंठ है, और ये काली मिर्च। इनसे अपन रेडी करेंगे। कितनी कितनी सामग्री डालनी है वो इस वीडियो में जानेंगे, और किस तरीके से इसको चाय बनानी है वो इस वीडियो में अपन जानेंगे। और मेरे मित्रजनों, आप देखिए, बहुत ही बढ़िया है, और पूरे इस वीडियो को आप देखना, बहुत ही बढ़िया कंटेंट है मेरे दोस्तों। अब अपन चलते हैं, चाय बनाते हैं, अपनी स्क्रीन पे चलते हैं मेरे मित्रजनों। देखिए, ये है टोपिया, देखो खाली है। अभी इसको आधा लीटर पानी डालेंगे, 2 कप पानी डालेंगे। देखिए, 1 कप पानी हो गया। दूसरा कप डालेंगे, ये मेरा 2 कप पानी हो गया। ये हो गया 2 कप पानी, आधा लीटर पानी हो गया मेरे मित्रजनों। अब इसमें सबसे पहले अपन चाय पत्ती डालते हैं इसमें। देखिए, ज़्यादा नहीं डालनी अपने को। देखिए, इतना ये चाय पत्ती है, इतना सा डालेंगे, थोड़ा वो डाल देते हैं। डाल दिया। अभी आपको बिल्कुल देखो कम दिख रहा है ना, कोई बात नहीं, दिखने दीजिए, कम दिखने दीजिए, इसको कोई टेंशन नहीं है। अभी मेरे मित्र सुनो, अपन देखिए, ये 3 लौंग है, ये 3 लौंग देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। ये हाथ में लेके 3 लौंग डालना है, इसमें 3 लौंग डाल दिया गया। अभी मेरे मित्र सुनो, इसमें डालते हैं धनिया। ये इसमें धनिया डाल दिया गया। ये देखो धनिया 10 सेकंड, ये धनिया हो गया। मित्र सुनो, ये 2 इलायची, देखो ये 2 इलायची डालना है, खाली ओनली ये 2 इलायची, देखो मेरे हाथ में है ये 2 इलायची। अभी देखिए, ये मैंने, ये देखो 5 काली मिर्च है, ये देख लो आप, ये 5 काली मिर्चें इसमें डालनी है। ये देखिए, ये इतना अजवाइन है, अजवाइन, बस ये इतना अजवाइन डालना है। जीरा है, ये जीरा डालना है अपने को। ये जीरा डाल दिया। अभी ये अपना सूंठ है, ये देखो सूखी सूंठ है, सूखी अदरक है, इसको अपन इतना नहीं डालना है, ये देखो कितना बड़ा है, इतना नहीं डालना है। इसको इमाम दस्ते में थोड़ा इसको कूट के थोड़ा मियाँ करेंगे, फिर इसको डालेंगे। देखिए, ये इतना सा अदरक यानी सूखी सूंठ डालना है। अभी इसको छोड़ दीजिए। अभी ये रेडी हो रहा है अपना, और ये अभी इसमें अपना इस सामग्री में ये अपना मिश्री पेंडिंग रहेगा, इसको अपन बाद में डालेंगे, क्योंकि अभी ये आधा लीटर पानी है, और आधा लीटर से ½ लीटर पानी हो जाएगा।
यानी पाव पानी बचेगा, 1 कप पानी बचेगा, उस समय इसको डालेंगे ताकि इसका एकदम बढ़िया टेस्टिंग हो जाएगी मेरे मिक्सर में। और ये अभी नहीं डालनी है, अपने बाद में डालेंगे। अभी देखो ये पानी अपना उबाल में आ रहा है ना, तो अभी इसको अपने को कम से कम 10 से 15 मिनट लगेगी इसको उबलने में। और मेरे मित्र में कम से कम 10 से 15 मिनट 20 मिनट लगेगी इसको रेडी होने में। देखिए पूरा पानी उफान में आ रहा है, पूरा पानी एकदम उफान में आ रहा है। अभी इसको अपन जला रहे हैं, जलने दीजिए मेरे मित्रों। इसकी बहुत सी ऐसी खासियत बातें हैं, इस चाय को पीने से मलेरिया बुखार नहीं होगा, आपको सर्दी जुकाम है तो काम आएगी, और डेंगू है तो काम आएगी। यदि आपको कोरोना की डाउट है यानी शिकायत है तो भी आप इस चाय को आप पिएंगे तो बहुत ही बढ़िया है। और मेरे मित्रजनों, जैसे भी कुछ आपको मतलब बहुत दिनों से काली खांसी है उसके लिए भी ये दवाई 1 नंबर की है। और कम्फ आपको बना हुआ है, बलगम की शिकायत है बहुत ज़्यादा है, तो इसको आप लीजिए। और बुखार है, जुकाम है, खांसी है, बलगम है, इसके लिए आप ये भी ले सकते हैं। इस तरीके से आप इसको ले सकते हैं, कोई तकलीफ़ नहीं है। चलते रहो, फिरते रहो, चाय बनाओ, पियो और अपने काम लो, बस। मेरे मित्र ने इसका वैसे कोई ज़्यादा परहेज नहीं है, लेकिन इसको थोड़ा सा परहेज की तरीके से आप लेंगे तो बहुत ही ये बढ़िया दवाई है मेरे मित्र। अब देखो मेरे मित्र, ये 1/2 लीटर पानी लिया था, और देखिए ये 1/2 लीटर पानी लिया था, ये आधा पानी बचा है। अब इसमें अपन देखिए ये मिश्री है, यानी सीटा मिश्री यानी धागे वाली मिश्री इसको बोलते हैं। मैं इसको डालता हूँ अभी इसके अंदर। देखिए अभी ये जितने तक ये रेडी होगी इतने तक आधे कप पानी बचेगा। देखिए आपको दिख रही है ना जो मिश्री है, वो देखो अभी आपको पूरी ऊपर दिख रही है। आधा लीटर पानी लिया अपने, इसमें अभी 1/4 लीटर पानी बचा है। 1/4 लीटर से भी अभी आधा बचे, यानी 1 कप पानी बचेगा। उस समय अपन इसको नीचे उतारेंगे। इतने अभी इसको रेडी हो रहे थे, इसमें जला रहे हैं। और ये बहुत ही बढ़िया चाय बनती है मेरे मित्रों। इसको से आप काढ़ा कह सकते हैं, चाय कह सकते हैं, लेकिन मेरे मित्रों ये चाय बड़ी ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी चाय बनती है और बहुत ही बढ़िया। मेरे मित्रों बहुत सी बीमारियों को ख़त्म करने में ये चाय भी बहुत कारगर है मेरे मित्र। और मेरे दोस्तों करते हैं यार, मेहनत करते हैं, आप वीडियो को देखते भी हैं, लेकिन यार कर दिया करो यार, क्या जाता है आपका। देखो मेहनत करते हैं मेरे दोस्तों, आपको बताते हैं, नुस्खे आजमाते हैं, फिर आपको बताते हैं, देखते हैं, तो यार कर दिया करो यार दोस्तों। आपका प्यार बनाए रखो यार। अभी देखो अपना ये रेडी इतना ही बचा है, अभी ये रेडी हो रहा है मेरे मित्रों। हेलो मेरे मित्रों, ये अपना चाय रेडी हो गया। अपनी चाय बोल दो, काढ़ा बोल दो मेरे दोस्तों। ये अपना बढ़िया वाला रेसिपी अपना रेडी हो गया मेरे मित्रों। अभी इसको छलनी से छानेंगे और छान करके फिर इसको अपन गर्मा गर्म में मेरे दोस्तों पिएंगे। बहुत ही बढ़िया दवाई है मेरे मित्रजनों। सर्दी जुकाम, खांसी, बलगम, सर दर्द, चक्कर आना मेरे मित्रजनों उनमें बहुत ही बढ़िया है। और आंखों की रोशनी के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया कारगर है मेरे दोस्तों। और इसको एक अलग तरीके से लेते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, कभी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मेरे मित्रजनों। और अभी देखो मेरे मित्रजनों ये अपन छन लिया है और अभी कप में डाल करके इसको पिएंगे मेरे मित्रजनों। यदि हमारा ये चाय आपको पसंद आया हो
तो मेरे दोस्तों लाइक कर देना, और आपको अच्छा लगा हो या अच्छा नहीं लगा हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में मेरे मित्रजनों ज़रूर बताएं। और मेरे मित्रजनों थोड़ा मेहनत करते हैं, आपको कंटेंट बताते हैं मेरे दोस्तों, प्रयोग करके दिखाते हैं, तो थोड़ा आपका प्यार बना के रखेंगे। और मेरे मित्रजनों ये देखो अभी चाय पियेंगे, अपन चाय का आनंद लेंगे मेरे मित्रजनों। आप दोस्त भी इस चाय को बना के पिए, बड़ा आनंद आएगा मेरे मित्रजनों। बहुत ही स्वादिष्ट चाय है और बहुत ही प्यारी चाय बनती है मेरे दोस्तों। देखो अभी गर्मा गर्म इसमें भाप निकल रही है और कितना टेस्टी चाय है मेरे दोस्तों। और आपका प्यार बनाए रहे। जय हिंद।